हेलो फ्रेंड्स, सुबह सुबह ही देखिए मेरा पार्सल आ चुका है जो कि मैंने मीशो से ऑर्डर की हुई थी साड़ी। ये देखिए कितनी मैंने खोल के ही मुझे समझ आ गई थी कि हाँ बहुत अच्छी आई हुई है। तो ये देखिए बहुत प्रेटी लग रही थी बाहर से, पॉलीथिन में ही, ऊपर से देखने में। और बाद में फिर मैंने इसको निकाल करके देखी तो ये वास्तव में ही बहुत अच्छी लग रही थी। इसकी शाइनिंग भी बहुत अच्छी थी और ये भी नहीं था कि थोड़ा क्लॉथ अजीब सा लगता है ना, जैसे और भी चीज़ें मैंने ऑर्डर की हैं उनमें, लेकिन ये साड़ी बहुत अच्छी आई थी। तो ये देखिए कितनी प्यारी लग रही थी और मम्मी को मैं ओढ़ करके भी दिखा रही थी कि देखो कितनी प्यारी लग रही है, और ये सब मस्ती चल रहा था। ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है साड़ी।